शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है। इलामा इकबाल टाउन, मुल्तान रोड और वहादत कॉलोनी में बूंदाबांदी का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है, जबकि एबट रोड, लक्ष्मी चौक, गड़ी शाहू और मुल्हिका इलाकों में भी बूंदाबांदी। बात कर लेते हैं मोहम्मद यासीन से। यासीन, बताएगा आप इस वक्त कहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ पर बारिश की क्या सूरत हाल है? जी, इस वक्त जो इलामा इकबाल टाउन, वहादत रोड, इसके अलावा मुल्तान रोड, मुस्तफा टाउन और जो मुल्हिका इलाके है, यहाँ बूंदाबांदी का एक सिलसिला शुरू हो चुका हुआ है। बूंदाबांदी से जो है मौसम की शिद्दत में, सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो गया है और ये जो बारिशों का चलता सिलसिला है, ये मगरबी हवाओं की आमद के बहस शुरू हुआ है। ये आज तकरीबन रात गए तक जो पूरी रात बारिश होने का इम्कान है और ऐसे वक्त जो बताया जाए जो हवा की जो रफ्तार है वो 14 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही है, जबकि जो इस वक्त जो आज 20 ज्यादा से ज्यादा 20 और कम से कम 6 डिग्री सेंटीग्रेड जो घंटे की दर्जा का इम्कान है और इस वक्त जो फील लाइक है वो 17 डिग्री सेंटी तक है, जबकि हवा में नमी का जो सेंटीग्रेड है। अच्छा यासीन, ये भी बताएगा महकमा मौसमियात की जानिब से क्या कहा जा रहा है, ये जो बारिश का सिलसिला ये मजीद कितने दिन रहेगा? ये मजीद जो महकमा मौसमियात के मुताबिक जो है वो ये बारिशों का सिलसिला कल पीर तक जो है रात गए तक ये जारी रहेगा और आज रात भी और कल का दिन भी जो है बारिश होने का कभी इम्कान है और ये बारिशें जो है मगरबी हवाओं की आमद के बायस चूँकि शुरू हुई है और मगरबी हवाएं जब आती हैं तो ये सर्दी की शिद्दत में भी गैर मामूली इजाफा कर देती हैं। ये जो ही अभी जो बूंदाबांदी है और तेज बारिश नहीं हुई, लेकिन इसके बावजूद जो है सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। ताहम महकमा मौसमियात के मुताबिक आज तेज मूसलाधार बारिश होने का भी इम्कान है। अच्छा यासीन, वैसे तो मुख्तलिफ इलाकों में जो बारिश है और बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है, ये बताया कि सबसे ज्यादा जो बारिश है इस वक्त कौन से इलाके में हो रही है? जी, अभी तो बूंदाबांदी है, अभी तेज बारिश शुरू हुई नहीं। अभी तेज बारिश होगी तो फिर पता चलेगा किस इलाके में कितनी बारिश है। अभी बूंदाबांदी जो है वो मेजरेबल कम ही होती है। अभी बूंदाबांदी से सिर्फ मौसम की शिद्दत, जो सर्दी की शिद्दत, उसमें इजाफा हुआ है और जो ही तेज बारिश का सिलसिला शुरू होगा तो फिर इसकी मेजरमेंट सामने आएगी। जी ठीक है यासीन, अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया।